Hello my students, good morning. Today we are going to learn a very great poem, poem number 14, Hanumadranitarama Vruttantah. Hanumadranitarama means Hanuman is speaking Vruttant, means story of Rama to Sitaji. So the title translation is News Regarding Rama Narrated by Hanuman. So it is a very great poem. So now first we will learn introduction. In a Sanskrit literature, Valmiki is considered the Adi Kavi. Here in a Ramayana, there are seven kind of Kandas. First Kand is Adi Kand, it means Bal Kand. Second Kand, Ayodhya Kand. Third Kand, Aranya Kand. Fourth, Krishkridha Kand. Fifth, Sundar Kand. Sixth, Yudha Kand, otherwise Langa Kand. Seventh, Uttar Kand. Kand, like it is a chapter. It is a whole chapter of particular age. So, or particular time. So, it is considered as a Kand. So, Valmiki is considered the Adi Kavi, the Anushtup meter, a special kind of meter of four padas, which has been used and is still in use in a great measure in a Sanskrit literature. So, it is a very great measurement to judge the poem is believed to have been invented by Valmiki. It is invented by Valmiki, who was a great poet at Adi time, means in a very ancient time he was a great, very great poet. As the Ramayana was composed by him, it is called the Adi Kavya. Because he has created this poem, Ramayana is written by Valmiki, so the Ramayana also is considered as a Adi Kavya. And as he was a rishi, it is also called Arsha Kavya, means Rishi Kavya of Adi Kavya. The Ramayana has seven Kandas chapters, which I told you. The first Kand is Adi Kand. It means Bal Kand. Jo Shishu Leela hoti hai, jo Bal Kand hota hai. So that is a Adi Kand. And the last is a Uttar Kand. Means after completing whole the war between Rama and Ravan, then after that age, it was a Uttar Kand. So it is estimated that there are a total of 24,000 shlokas in the Ramayana, and hence it is called Chaturvinshati Sahasri Sahita. Sahita yani sab saath milakar itne shlokas ek jo kitab hoti hai, book hoti hai, usme aapko paaye jayenge. In ancient times, when all books were written by hand, the Ramayana too has been written in a manuscripts. So as we all know, Ramayana is translated in all the languages. So in a different kind of languages and a region, we can find Ramayana collecting many such manuscripts from India and abroad. Department of Indology, MS University has prepared a free from fault edited version. So now here is the introduction of the poem. The following verses have been taken from the Sundar Kand of the Ramayana. As we all know, Ramayana, Sundar Kand. So, Sundar Kand में से यह रामायण का जो ये पार्ट है वह लिया गया है. Hanuman goes to Lanka and meets Sita in Ashok Vatika. In order to convince Sita that he really is a messenger of Rama. In that situation, nobody can trust to others. सीता वॉज किडनैप बाय रावणा. तो उस समय उसको किसी पर भरोसा नहीं था और हनुमान पर तो बिल्कुल नहीं था. बिकॉज राक्षस जो होते हैं वह कामरूपिण होते हैं, यानी अपनी इच्छा से वह रूप बदल सकते हैं. सो शी वॉज नॉट एबल टू ट्रस्ट एनी वन. सो हाउ शी कैन ट्रस्ट. सो हनुमान टोल्ड स्टोरी अबाउट रामा, वॉट ही हैज़ डिड फ्रॉम चाइल्डहुड टू नाउ टाइम. So he is telling, he was really messenger of Rama. So how get her trust? So he is telling his story to her. He knows her Rama's ring and also narrates in short the major events of Rama's life so far. From childhood to that continue period, he has told story that he can only know, Ram and Sita only can know, otherwise his brother Lakshman can know. But how these people, how Hanuman को ये सब कैसे पता चला.
तो यह भरोसा सीता का हो जाए उसके लिए उसने उसकी स्टोरी सुनाई। ड्यूरिंग दिस ही ऑल्सो डिस्क्राइब्स रामास क्वालिटीज। वी शुड रिमेंबर दैट दिस क्वालिटीज हैव मेड रामा ग्रेट एंड इफ वी आर एबल टू इम्बाइब दिस क्वालिटीज वी टू कैन बिकम ग्रेट। Nobody can become great by their names. How to become great? We have to become great by our qualities, by our polite teacher. If we want to become great, so we should show our greatness in our behavior. हमें हमारी महानता दिखानी है तो हमें ऐसे किसी से जबरदस्ती करके या तो डरा धमका के किसी को हम अपने आप को महान साबित नहीं कर सकते। अपनी महानता साबित करने के लिए हमें महान बनना पड़ता है। We have to keep our behavior like that. So that thing we have to learn here. Ram जो थे वह अपने आप में एक आदर्श पुत्र भी थे, आदर्श पिता भी थे, आदर्श पति भी थे, आदर्श पुत्र भी थे यानी भाई भी थे। तो उनके अंदर एक पूरे बोलते ना कि राम के नाम के आगे आदर्श यानी आइडियल पर्सन उसको गिना जाता था। Because in all the manners he was a very great person. So that thing we have to learn here. So this is what we have to learn from this lesson. So in nowadays, in our generation, it is very important to learn this kind of qualities by that kind of ideal characters. So in our regular life also, in a general life also, it is for example Ram we are taking, but in our routine life also we can see what is good, what is bad, what is great, what is not good. So what we have to accept, हमें क्या सीखना है, महानता सीखनी है या कुबुद्धि सीखनी है, तो यह दोनों के बीच का जो भेद है वह हमें समझना चाहिए और उसको सीखना चाहिए। So here now we are going to learn first shloka. राजा दशरथो नाम रथ कुजर वाजिमान पुण्यशीलो महाकीर्ति रुजु रासिन म हायशः। So here is the first shloka who is describing about Raja Dashrath. Raja Dashrath is the father of Rama. So Raja Dashrath naam ka jo raja hai uske bare mein yahan bataya gaya hai. Rath kunjarva ajimana. Rath kunjar rath kunj kunj yani hathi ajimana ashwa. Jo raja hai Dashrath naam ka uske paas kaise chariot hai uske paas हाथी और घोड़े वाले अश्व के शेरियट्स हैं। दोज आर हैविंग हियर इज आर डिस्क्राइबिंग अबाउट दशरथ। दशरथ का बारे में बात की जाती है कि जिसके पास शेरियट है जो हाथी और घोड़े से जुड़े हुए हैं। पुण्यशीलो अ वेरी पुण्यशील यानी बहुत ही उम्दा व्यक्ति। महाकीर्ति वो अपने ज़माने के महान कीर्तिमान महा जो बोलते ना कि एक अपनी धनुर्विद्या में अपने जो जो राजा के जो कार्य होते हैं उनमें वह बड़े ही मशहूर थे। रुजु रासिन महायशा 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 मीन्स रिच इन अ ग्लोरी एंड रुजु मीन्स ऑनेस्ट। सो हियर अगेन आई एम टेलिंग यू ट्रांसलेशन। राजा दशरथ नाम का जो राजा है उसके पास कैसे शेरोड किसके पास है राजा दशरथ के पास हाथी और घोड़े से जुड़े हुए राजा दशरथ के पास जो शेरियट है हु इज़ अ पोलाइट हु इज़ अ रिच इन ग्लोरी हु इज़ अ वेरी फेमस हु इज़ अ वेरी पुण्यशील हु इज़ अ वेरी ग्रेट। सो हियर इज़ द ट्रांसलेशन अगेन आई एम टेलिंग यू। हियर देर वॉज अ किंग हुज नेम इज़ दशरथ हु इज़ अ वेरी फेमस स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड वेरी राइटियस। जो राइटियस मीन्स ही इज वॉट एवर थिंग इज राइट इन दैट ओनली ही विल बिलीव रिच इन अ ग्लोरी and who having chariots, elephants and horses with him. Now second number shloka. Tasya putra priyo jeshtastha radhipani bhananah ramo nama visheshagnah shrestha sarva dhanushmatam. Tasya putra, tasya yani unka putra, of whom? Of dashratha. Tasya putra priyo, priya yani bahuti priya yani bahuti uska priya putra. ज्येष्ठ सबसे बड़ा तरा ताराधिपनी भानन। सो हियर इट इज़ अ ताराधिपानन ताराधिपनी भानन मीन्स हुज फेस इज लाइक द मून यानी जो ताराओं का अधिपति कौन होता है चंद्र। तो चंद्र के जैसा मुख वाला हु इज़ अ
अधिपति हुज फेस इज लाइक द मून। यहाँ पर राजा दशरथ के पुत्र राम के बारे में बात हो रही है। रामो नाम विशेषज्ञ, वॉट इज द नेम ऑफ दैट, राम नाम विशेषज्ञ, हुज नेम इज अ राम विशेषज्ञ, हु हैज़ अ एक्सलेंट नॉलेज, हु इज अ ग्रेट नॉलेज विशेषज्ञ। ग्नह यानी किसी चीज़ में बहुत ही नॉलेजेबल, बड़ा ही एक्सलेंट जो होता है उसको ज्ञान लगाया जाता है। विशेषज्ञ श्रेष्ठ सर्वधनुष्मताम, हु इज़ अ ग्रेट आर्चर बेस्ट अमंग द आर्चर्स। सो अगेन आई एम टेलिंग यू ट्रांसलेशन, तस्य पुत्र प्रियो ज्येष्ठ ताराधिपनि भानन, उनका पुत्र रामो नाम विशेषज्ञ, उनका प्रिय पुत्र जो सबसे बड़ा है, जिसका मुख तारों की अधिपति चांद के जैसा है, हु इज दैट, दैट इज अ राम हु इज अ वेरी एक्सलेंट इन आर्चरी एंड ऑल, हु इज द बेस्ट अमंग द ऑल द आर्चर्स। ही इज एल्डेस्ट सन राम, हु इज अ वेरी क्लोज टू हिज फादर, टू हिम, टू हुम, टू राजा दशरथ, इज द बेस्ट अमंग ऑल द आर्चर्स, ही इज द बेस्ट अमंग ऑल द आर्चर्स। ही हैविंग ऐसा नहीं था कि वह अपने पिता का बड़ा ही चहेता और प्रिय पुत्र था, उसके बाद उसकी इतनी क्वालिटीज़ थी कि उसको अगर हम देखने जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ही इज़ अ वेरी ग्रेट पर्सन बाय हिज नेचर एंड बिहेवियर। सो ही इज़ द एल्डेस्ट सन रामा, हु इज़ वेरी डियर टू हिम, इज़ द बेस्ट अमंग द ऑल आर्चर एंड हु इज़ हैविंग अ एक्सलेंट नॉलेज, विशेषज्ञ मीन्स ही इज़ हैविंग एक्सलेंट नॉलेज इन ऑल द थिंग्स, श्रेष्ठ इज बेस्ट अमंग द सर्वधनुष्मात्र मीन्स ग्रेस्ट, ही इज़ अ ग्रेट बेस्ट आर्चर फ्रॉम एवरी वन। सो हियर इट इज़ अ डिस्क्रिप्शन अबाउट रामा। नाउ वी आर गोइंग टू लर्न थर्ड श्लोका। रक्षिता स्वस्य मृतस्य स्वजनस्य अपि रक्षिता, रक्षिता जीवलोकस्य धर्मस्य च परन्तपः। सो रक्षिता स्वस्य, अपने लोगों को हमेशा सुरक्षित रखता था, ही ऑलवेज गिव टू प्रोटेक्शन टू देयर ओन पीपल। स्वस्य मृतस्य मीन्स अपने आप, अपने जो उसका जो बिहेवियर था, सबसे पहले तो वह अपने बिहेवियर को भी रक्षित करता था। सो इन दिस लाइन वी कैन अंडरस्टैंड दैट ही वॉज अ वेरी बैलेंस पर्सन, अपने आप अपने बिहेवियर में भी बड़ा ही प्रोटेक्टिव था, अपने गुस्से पर, अपने स्वभाव पर, अपनी जो भी सोच होती है उन पर उनका बड़ा ही बोलते हैं संतुलन था। ही कैन प्रोटेक्ट हिज बिहेवियर वेरी वेल। स्वजन से अपिरक्षिता, ही ऑल्सो ही वॉज प्रोटेक्टिंग टू देयर रिलेटिव्स। रामा इज द वन हु कंट्रोलिंग हिज ओन कंडक्ट एंड प्रोटेक्ट देयर ओन पीपल ऑल्सो, लाइक हिज मदर, फादर, ब्रदर्स, मीन्स वॉट एवर एनी प्रॉब्लम्स, एनी कैलमिटीज कम्स, ही ओनली वॉज स्टैंडिंग फर्स्ट बिकॉज ही ऑलवेज नोज हिज ड्यूटी वेरी वेल। वॉट इज द ड्यूटी ही हैज़ टू परफॉर्म, दैट ओनली ही विल डू। एज अ किंग ऑल्सो ही वॉज डूइंग वेरी वेल, एज अ फादर ऑल्सो, एज अ सन ऑल्सो, उसके जो पहली जो कर्तव्य परायणता थी उसको वह पहले प्रेफरेंस देते थे। रक्षिता जीवलोकस्य धर्मस्य च परन्तपः, रक्षिता ही ऑल्सो प्रोटेक्टिंग टू जीवलोकस्य ऑफ द होल हिज किंगडम, उसके जो आजू बाजू रहने वाले जो लोग थे, हु इज़ रिलेटेड टू हीम, हु इज़ देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी। वो ऐसा नहीं सोचता था कि बस मेरा फैमिली है, बस वही मेरे लिए सब कुछ है। ही ऑल्सो नोज टू प्रोटेक्ट देयर ओन पीपल, गिव नियर बाय हिम ऑल्सो, लिव टू देम ऑल्सो, ही लाइक्स टू गिव प्रोटेक्शन। धर्म से च परंतपः, धर्म से यानी ही इज ऑल्सो रिलीजियस ऑल्सो, ही इज़ प्रोटेक्टिंग द अर्थ ऑल्सो इन रिलीजन ऑल्सो, एंड परंतपः हु इज अ, बट इतने अच्छे होने के बावजूद ही हैज़ अ वेरी गुड क्वालिटी टू गिव पेन टू देयर एनिमीज। परंतपः हु इज वेरी डेंजर फॉर देयर एनिमीज, ही इज़ वेरी ग्रेट पर्सन बाई बिहेवियर, बट इफ एनिमीज, इफ एनीबडी इज डूइंग एनी बैड परफॉर्मेंस, एनीबडी इज डूइंग इनजस्टिस, एनीबडी इज डूइंग वेरी अनफेयर थिंग्स, सो ही वॉज वेरी पीड़ादायक। वो दुश्मनों के लिए, खास करके जो दुश्मन जो गलत करते हैं उनके लिए वह बड़े ही पीड़ादायक थे। उनको जो दुश्मनों को जो अगर गलत करते हैं तो वह किसी भी तरह से पीछे हट नहीं करते थे उनको सजा देने में। सो रक्षिता जीवलोकस्य धर्मस्य च परन्तपः,
सो वो धर्म से यानी धर्मपरायण भी थे, जीव को भी सब जीव को भी वह अपने आजू बाजू जो जीव रहते थे उसको भी वह प्रोटेक्शन देते थे, अपने आपको सबसे पहले प्रेफरेंस देते थे प्रोटेक्शन में, देन देयर फैमिली मेम्बर्स एंड देन नियर बाय सराउंडिंग एंड देन धर्म, जो धर्म होता है एज अ किंग एज अ फैमिली मेम्बर उसकी जो पहला जो धर्म होता था यानी जो कर्तव्य जो होता था उसको ही वह प्रेफरेंस देते थे। एंड इन सब चीज़ों के बावजूद भी अगर उनमें कुछ ऐसे दुश्मन दिख जाए या कुछ दुश्मन कोई गलत कर देता है उसके साथ तो वह उनको पीड़ादायक भी थे। तस्य सत्या अभिधनस्य वृद्धस्य रचनात् पितुः स भार्य सह च भात्रा वीर प्रवर्जितो वनम्। तस्य सत्याभिधनस्य, सत्याभिधनस्य वन हु इज अ वेरी ट्रू इन हिज वर्ड्स, उसको आदर्श पुत्र ऐसे ही नहीं बोला जाता था। उनको क्यों आदर्श पुत्र बोला जाता था? प्राण जाए पर वचन न जाए। हियर देयर इज अ वन लाइन आल्सो दैट रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। आपको पता होगा कि ऐसा क्यों बोला गया, रघुकुल की रीत को ऐसा क्या हुआ कि प्राण जाए पर वचन न जाए। सो हियर इज अ वन स्टोरी, द राजा दशरथ जब नवयुवक थे वह शिकार के लिए गए थे और राजा दशरथ बड़े ही ग्रेट आर्चर थे और उनको शब्द भेदी बाण चलाना आता था। सो बाय द वॉइस ओनली ही कैन हिट एनी एनिमल एनी, तो वह शब्द भेदी बाण चलाकर पशु पक्षियों को मार सकते थे। बट दैट टाइम व्हाट हैपन्स, उन्होंने शब्द भेदी बाण चलाया, वह हिरण के बदले जाकर लगा श्रवण को। श्रवण इज़ अ वेरी गुड सन फॉर देयर पेरेंट्स, वह अपने माता पिता को यात्रा के लिए ले जा रहा था और वह अपने प्यासे माता पिता को पानी लेने के लिए नदी के किनारे गया था और उसी समय दशरथ को ऐसा लगा कि यह उनके किसी पशु पक्षी के पानी पीने का समय होगा तो क्यों ना मैं बाण चलाकर शिकार करूँ। बट इसी सोच से श्रवण को वह तीर लग गया और वह वहाँ पर मृत्यु उसकी हो गई। और उसके बाद जब श्रवण मर गया तो उन्होंने बोला कि मैं तो कुछ नहीं करूँगा मगर जो मेरे प्यासे माता पिता हैं उनको आप पानी पिला कर आइए। दशरथ उस समय बड़ा ही भयभीत हो गया कि ये मेरे से क्या हो गया, मैंने एक गरीब ब्राह्मण के पुत्र को मार डाला, वो भी एक निर्दोष भाव से, यानी वह पशु पक्षी का शिकार करने जा रहा था, उन्होंने गलती से एक जो इनोसेंट जो होता है एक निर्दोष व्यक्ति की उन्होंने हत्या कर दी और वह भी ब्राह्मण के पुत्र की। उस समय जब तीर लगा तो उन्होंने बोला कि आप जाकर मेरे माता पिता को यह पानी पिला कराओ और वह उनको पानी पिलाने के जाता है और जब उनके माता पिता को पता चल जाता है कि ये मेरे पुत्र का हत्यारा है और मेरा पुत्र मृत्यु हो गया है, उसकी मृत्यु हो गई है, तो यह सुनकर उसके जो माता पिता है श्रवण के वह उनको श्राप देते हैं कि जैसे हम हमारे पुत्र की याद में तड़प तड़प कर मर रहे हैं वैसे तू भी अपने पुत्र की याद में तड़प तड़प कर मरेगा। और यह श्राप जब राम वनवास के लिए अपने पत्नी और अपने भाई के सहित जब वनवास में जाते हैं उस समय यह श्राप यहाँ पर उसको एप्लीकेबल होता है कि जब राजा दशरथ की मृत्यु होती है उस समय राम उनके पास नहीं थे क्योंकि वह उनके सबसे प्रिय और चहेते पुत्र थे और उसी समय उसकी मृत्यु हो गई, तो यह श्राप इधर उसको एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। उनके पिता के जो वचन हैं जो उनकी माता कैके के द्वारा बुलाए गए थे कि तुम्हें 14 वर्ष का वनवास करना पड़ेगा और तुम्हें अपना राज का त्याग करना पड़ेगा, सो कुछ भी पूछे बिना एक थोड़ा सा भी गुस्सा किए बिना वह अपने पिता के वचन का पालन करने के लिए उसी दिन पर वह चला जाता है। तो यहाँ पर यह चीज़ बहुत ही अच्छी तरह से सिखाई गई है कि तस्य सदा अभिधनस्य वृद्ध से वचनाते पितु, तस्य यानी उनके सत्य भी संदस्य मीन्स हु इज़ वेरी ट्रू टेदर वर्ड्स वेरी, वो बोलते ना कि बड़े ही सत्यनिष्ठ थे, उसके अंदर सत्य का बड़ा ही कुछ भी हो जाए सत्य को ही उसको फॉलो करना है। ही इज ऑलवेज स्टिकिंग टू हिज वर्ड मीन्स जो भी सही है उसको ही वह साथ देगा, गलत को नहीं देगा। वृद्ध से वचनाते पितु,
वृद्धस्य यानी अपने पिता के वचनों का पालन करने के लिए, स भार्य विथ वाइफ, भार्य मीन्स वाइफ, सह साथ में, च भ्रात्रा वीर मीन्स उसके वीर ब्रदर के साथ, प्रवर्जित वनम ही वेंट आउट इन अ वन इन अ फॉरेस्ट ही वेंट आउट विथ हिज वाइफ एंड ब्रदर इज अ वेरी ब्रेव ब्रदर लक्ष्मण एंड वेंट विथ हिज वाइफ सीता टू फॉलो हिज फादर्स वर्ड हु इज वेरी सत्य वीर संदस्य मीन्स हु इज अ वेरी ट्रू टू हिज वर्ड. यू कैन गिव एन एग्जाम्पल ऑलवेज, अगर किसी राजा का अगर एग्जाम्पल देना हो तो वी कैन गिव एग्जाम्पल ऑफ राम, दैट कुछ भी हो जाएगा मगर वह अपने पिता के वचनों के लिए उनके वचन को मिथ्या नहीं कहलाएगा. तो दैट थिंग वी हैव टू लर्न हियर. सो हियर अगेन वी आर डूइंग ट्रांसलेशन ऑफ फोर्थ श्लोका. ही हु इज़ अ ब्रेव वेंट आउट इन द फॉरेस्ट अलॉन्ग विथ हिज वाइफ एंड ब्रदर एंड बाय द ऑर्डर ऑफ हिज ओल्ड फादर हु वॉन्ट टू बी ट्रू इन हिज प्रॉमिस. उसके पिताजी की प्रॉमिस को निभाने के लिए, उनके शब्दों को सही साबित करने के लिए वह उसी दिन वहाँ से जंगल की ओर प्रस्थान करने लगे. फिफ्थ नंबर श्लोका. तेन तत्र महारणी, महारणी महान विशाल जंगल में. हियर इट इज अ अरण्य एंड वनम बोथ आर सिमिलर वर्ड सिनोनिम वर्ड्स. अरण्य एंड वन मीन्स फॉरेस्ट. तेन तत्र महाअरण्य मृगया मृगया परिधावता राक्षसा निहताम शुरा बवह काम रूपिण. तेन तत्र महारणी इन दैट ग्रेट फॉरेस्ट मृग्याम अबाउट डियर परिधावता ही वॉज फॉलोइंग दैट डियर ही वॉज रनिंग बिहाइंड डियर आफ्टर एनिमल हु इज फॉर हंटिंग ही वॉज रनिंग बिहाइंड बिकॉज सीता वॉन्ट्स टू गेट दैट मृग. उनको वह मृग चाहिए था, वह बड़ा ही लुभावना था और उनको पाने के लिए सीता माता ने बड़ी उत्साहिता से बोला कि मुझे वह मृग चाहिए, कुछ भी हो जाए मुझे वह मृग बहुत ही अच्छा लगता है, आप उसको लेकर आइए. सो इन दैट फॉरेस्ट राक्षसा ऑल्सो वेयर देर हु इज अ कामरूपिण. कामरूपिण मीन्स वह अपनी माया से वह अपना रूप बदलना जानते थे. सो हियर हियर दे आर टेलिंग कामरूपिण माया मीन्स बहुत सारे शुरा मीन्स शुरवीर निहता मीन स्किल ही ए स्किल्ड वेरी मेनी काइंड ऑफ राक्षसा हु इज एज्यूमिंग देयर गेस्चर एज्यूमिंग बाय किलिंग देम. सो हियर देर इज अ ग्रेट फॉरेस्ट एंड ही इज अ परस्यूइंग द एनिमल टू बी हंटेड ही किल मेनी ब्रेव डेमन्स हु एज्यूम फॉर्म्स अकॉर्डिंग टू देयर डिजायर. जो उनको परेशान करने आते थे, जो रूप बदल के उनको क्षति पहुँचाने के लिए आते थे, राम उसको मार देते थे बिकॉज ही नोज वेरी वेल. राक्षसा हमेशा माया जाल बिछाते थे. दे आर ऑलवेज शोइंग इल्यूजन. जो मृग था वो भी एक असल में वह मृग नहीं था, वह भी एक राक्षस था. और झांसा देने के लिए राम और सीता का अपहरण करने के लिए मृग ने जो मृग के रूप में जो राक्षस था वह मृग का रूप लेकर उनको लोभित कर रहा था और उसी वजह से सीता का अपहरण हो गया. सो हियर वी आर कंप्लीटिंग अबाउट पार्ट वन ऑफ चैप्टर नंबर 14. इन नेक्स्ट लेसन इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी रिमेनिंग श्लोकास ऑफ दिस लेसन. थैंक यू.